अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, महराज आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतमाम अकीदत और एहतराम से किया गया। इस सिलसिले में आज ज़ियारत आमशरीफ बांडीपोरा में अजीम शान इज्तिमा का एहतमाम किया गया और हजारों आशिकानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व ये मुकद्दस के दीदार से फैज़याब हुए। इस मौके पर इस्लाम की सरबुलंदी और अमन व खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गई। बांडीपोरा गुरेज के दरमियान चली जा रही हेलीकॉप्टर सर्विसेज बंद, लोग राजदान पास से होकर गुरेज पैदल सफर करने पर मजबूर। जैसा कि आप जानते हैं कि मौसमी सरमा के दौरान गुरेज बांडीपोरा रोड ट्रैफिक के लिए बंद रहता है, मगर इस साल हुई जबरदस्त बर्फबारी की वजह से ये रोड अभी भी बंद है। इस दौरान अगरचे सरकार हेलीकॉप्टर सर्विसेज का भी इंतजाम किया करती थी, मगर इस साल ये सर्विसेज कुछ ही दिनों तक जारी रही और फिर बंद की गई, जिससे आम लोगों के अलावा मरीजों, तालिबात और मुलाजमीन को जबरदस्त मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और लोग पैदल चलने को अब तरजीह दे रहे हैं, जो किसी खतरे से खाली नहीं है। गुरेज के अवाम अब गवर्नर इंतजामिया से मुतालबा करती है कि गुरेज के लिए हेलीकॉप्टर सर्विसेज का इंतजाम किया जाए।